कृपया ध्यान दीजिए गाड़ी संख्या 12801 पुरी से चलकर इलाहाबाद कानपुर सेंट्रल तक के रास्ते नई दिल्ली को जाने वाली प्लेटफॉर्म क्रमांक 5 पर आ रही है। धन्यवाद। May I have your attention, please? Train number 12801 from Puri to Nai Delhi via Allahabad, Kanpur Central, platform number 5. Thank you. कृपया ध्यान दीजिए, गाड़ी संख्या 1प्लेटफॉर्म क्रमांक 5 पर आ रही है। धन्यवाद। कृपया ध्यान दीजिए गाड़ी संख्या 14042 मसूरी एक्सप्रेस देहरादून से चलकर हापुड़ जंक्शन दिल्ली शाहदरा के रास्ते दिल्ली जंक्शन को जाने वाली प्लेटफॉर्म क्रमांक